देखो बच्चों, आज मैं आपके लिए कितने सारे खिलौने लेके आया हूँ। ये देखो, हमारा बहुत ही तगड़ा ट्रक है जिससे आप रेत भी भर सकते हो। और ये देखो, हमारा रोड बनाने वाला ट्रक। ये देखो, हमारी चोंगा चिप्सी। ये तो शायद आपने कभी देखी नहीं होगी। और ये देखो, हमारा बहुत ही प्यारा सा हेलीकॉप्टर। और ये बन जाता है एक रोबोट। ये देखो, चुम वाओ। देखो बच्चों, देखो, ये बन गया हमारा प्यारा सा रोबोट। और ये देखो, ट्रैक्टर जिससे हम खेत में काम कर सकते हैं। ये देखो, हमारा एक प्यारा सा खिलौना। ये बजता भी है, देखो देखो। वाह। ये देखो, हमारी छोटी सी गाड़ी जो चलती है ऐसे करके, ऐसे। देखो। ये देखो, हमारा एक और ट्रक। देखो बच्चों, देखो। ये देखो, हमारा दूसरा ट्रक। और ये है हमारी बहुत ही प्यारी चीज़, जैसे ये फिरकी भी घूमती है। और इसके अंदर छोटे छोटे बबल्स टाइप हैं, देखो। ऐसे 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 कर सकते हैं हम। और ये हमारी पुलिस वाली कार जो आपको बहुत ही अच्छी लगती है, देखो। ये देखो, ये रोबोट तो बहुत ही अजीब सा रोबोट है। अब इसको हम हेलीकॉप्टर बना देंगे। शू। वाह। और अब हम इन सभी गाड़ियों का कंपटीशन करवाएंगे। देखो, ये गाड़ी कैसे चलती है। अब ये देखो, ये कैसे चलता है। ये ट्रैक्टर देखो। और ये गाड़ी देखो, ये गाड़ी। ये देखो। ये देखो, ये देखो। अब हमारी पुलिस वाली कार देखना कैसे चलती है बच्चों। और ये खिलौना देखो। ये बहुत ही अच्छा खिलौना है, आपको बहुत ही पसंद आएगा। और ये हमारा बहुत ही एक पांडा, देखा होगा आपने शायद इस पांडे को। देखो देखो, देखो कैसे घूमता है। देखो देखो। ये देखो, हमारा मिनी ट्रक। इसको पीछे करके हम ऐसे चला देते हैं, देखो हो गया। और हम इस ट्रक को भी ऐसे चला सकते हैं, देखो। इस ट्रक को भी हम ऐसे चला सकते हैं। और ये है हमारा एक डमरू। डमरू देखा होगा आपने, ये छोटा वाला वो है बजाने वाला। ऐसे ऐसे करके बजा सकते हैं। ये देखो, आज मैं आपके लिए कितने सारे खिलौने लेके आया। ये वाओ, वेरी नाइस। ये क्या है? ये तो आपने देखा होगा। और ये क्या है? ये शायद मछली है, मछली, देखो। और ये है इसके ऊपर लगे हुए फूल। और ये देखो कैसा बन गया हमारा। अब देखो, ये ट्रक और ये हमारी पूरी गाड़ियों की लाइन लगी हुई है। ये देखो, रेड वाली कार। और इस कार को हम कैसे भी चला सकते हैं। इससे टक्कर करेंगे हम, टक्कर। इनको टक्कर मारेंगे।
ये गाड़ी कहीं पे भी चढ़ जाती है, देखो हेलीकॉप्टर पे भी चढ़ जाती है। अब इन सभी गाड़ियों को हम इसके ऊपर रख कर देखेंगे। देखो बच्चों, इसको यहाँ रखते हैं, नहीं रखी जा रही, इसको यहाँ रखते हैं और इसको भी यहाँ रखते हैं, यहाँ, और इसको भी इन सभी के ऊपर रखते हैं। देखो, और गिर गई ये तो नहीं रखी जाएगी। अब हम ट्रैक्टर को लेके आते हैं। देखो बच्चों, अब हमने अपनी सारी गाड़ियाँ एक साथ जोड़ ली हैं। ये देखो, देखो देखो, अब हम इनको सभी को एक साथ चलाएंगे। और ये हमारा ट्रैक्टर इसको खींच के ले जाएगा। और ये क्या, और ये क्या, हाँ ये कैसे, ये कैसे ये कैसे, ये कैसे हमारी एक गाड़ी दूसरी तरफ जा रही है। रुको रुको रुको, अब हम जोड़ते हैं इन सभी गाड़ियों को ठीक तरह से। ये देखो बच्चों, अब हमने सभी गाड़ियों को एक साथ जोड़ लिया है और अब हम चलाएंगे। अब हमारा ट्रैक्टर इनको खींच के ले जाएगा। और ये हमारा, और ये क्या रोबोट बन गया चलते चलते। अब हमारा ट्रैक्टर थक गया है, इसमें पेट्रोल ख़त्म हो गया है और ये अभी रेस्ट करेगा। जी हाँ बच्चों, अगर आपको हमारी वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें।